हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ हम लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी ये 16 डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का ये 16 5G लोग कमेंट करना कि हमारे पास में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स कहूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना चाहिए। पर पहली बार आए उसे सब्सक्राइब कर लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। कोई और सवाल है उसे भी आप कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस यहाँ पर रीजन कुछ भी हो सकता है, जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर की साउंड है कम हो चुकी है, किसी भाई का सवाल है हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर का वॉल्यूम काफ़ी डाउन हो चुका है या आ ही नहीं रहा है स्पीकर में आवाज़। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड है कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारे मोबाइल में पानी में कुछ का स्पीकर में पानी चला गया कैसे निकालें। कोई भी सवाल या कोई भी रीजन हो, आपको इस वीडियो को एंड तक पहुँच करना है। स्पीकर के रिगार्डिंग मैं इस पंख को 100% फिक्स कहाँ हूँ। सबसे पहली बात तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग में आओगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में आवाज़ें कम हो गई आ नहीं रही है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ में कभी कभी बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर ही एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। एसेबिलिटी में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग इनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे फ़ोन स्पीकर का। आपको चेक करना कहीं आपका लेफ्ट या राइट तो नहीं है। कभी कभी धोखे से सेटिंग चढ़ जाती है। यहाँ से क्या कर सकते हो, आप एक स्पीकर को बंद कर सकते हो, ऊपर वाला या नीचे वाला, ठीक है, या लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से दोनों स्पीकर में साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल था कि भाई हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में लगा डिफॉल्ट पर, हमारे में फिर भी स्पीकर में आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है, तो आप क्या कर सकते हो, इसे एक बार आपको लेफ्ट या राइट कर देना है, मतलब हिला देना, अपडेट कर देना, ठीक है, फिर से बीचों बीच में लगा देना। प्रॉपर तरीके से आपका साउंड अपडेट हो जाएगा और आने लगेगा। देन आपको आना बैक। जैसे बैक आओगे अब आपको करना है गूगल पे जाना है किसी भी एक ब्राउजर पे, और वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे किसी भाई का सवाल था, इसे आपको ऊपर करना है, ये आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है पानी से निकलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं बट ऐड पर आपको ध्यान नहीं देना है। एंड किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई है, किसी भाई का सवाल था हमारे मोबाइल पानी में कुछ स्पीकर में पानी चला गया है, तो उसके लिए इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो आप ऐसे ही क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकल जाएगा, आपके स्पीकर में प्रॉपर तरीके से पहले की तरह ही साउंड आने लगेगा। तो आप इस सेटिंग को ट्राई कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।